तामिया स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी मध्य प्रदेश सरकार के आदेश अनुसार सायरन बजाकर लोगों को कोरोना के प्रति संदेश देने के लिए शाम 7 बजे तामिया स्वास्थ्य केंद्र के सामने सायरन बजाकर लोगों को जागरूक किया। थाना प्रभारी प्रीति मिश्रा, तहसीलदार मनोज चौरसिया, नायब तहसीलदार शशांक मेश्राम, वरिष्ठ पत्रकार भूपेंद्र सिंह ठाकुर और स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी उपस्थित रहे।